गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो कैसे हो भाई आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो भाई अभी आ गई हमारी ये सेकंड वीडियो हमारे सिस्टम के आउटपुट के ऊपर। इसमें भाई तुम अच्छे से दिखाएंगे कैसे सब चीज़ें वाइब्रेट करती हैं यहाँ पर रखी हुई, और आउटपुट का तुम खुद अंदाज़ा लगा सकते हो भाई कैसी आउटपुट होती है। फिर पहले दिखाता हूँ मैं आपको, सॉन्ग प्ले करता हूँ। और बहुत जल्द भाई इसकी आउटडोर आउटपुट की वीडियो आने वाली है, तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखो और भाई सपोर्ट करते रहो। हमारा चैनल मोनेटाइज होने वाला है, तो भाई मोनेटाइज होते ही थोड़ी बहुत इनकम आएगी, तो इनकम से भाई इसको अपग्रेड करेंगे और अच्छा सिस्टम बनाएंगे इससे भी। और बस भाई ऐसे ही सपोर्ट करते रहो। वाले चीज़ें में करते हुए हो रहा है, फिर भी बहुत ज़्यादा वाइब्रेट करता है। बहुत ज़्यादा बाकी भाई मैंने आपको लास्ट मैंने इससे पहले वीडियो डाली थी, उससे पहले एक और वीडियो डाली थी जो कि भाई इसके एम्प की सेटिंग के ऊपर थी। एम्प की मैंने जिस तरीके से सेटिंग कर रखी है, तो भाई उस जो मैंने सेटिंग की हुई है ना भाई इस एम्प की, तो उस पर मैं इसे लगभग अब से 1 घंटे पहले से यूज़ कर रहा हूँ। और भाई एम्प भी कोई कुछ खास हीट नहीं हो रहे, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आ रही है। बाकी भाई अगर आप ज़्यादा हाई गेन वगैरह बढ़ा के और ज़्यादा हाई सेटिंग पे बजाओगे तो भाई मतलब हीट इशू आते हैं और भाई दिक्कत रहती है एम्प के मोस्ट पैड फूकने की। तो भाई ये हमारा सेटअप जो है किसी भी जैसे पार्टी बॉक्स होते हैं आउटडोर में इंडोर में, भाई बहुत इजीली बीट कर देगा, बहुत इजीली। कभी किसी भाई को अपने मतलब सामने से सुनना हो ये सेटअप, तो भाई मुझे कांटेक्ट कर सकता है। मैंने इंस्टाग्राम आईडी मेरी ये रही, भाई मुझे मैसेज कर लो। और मेरा गांव पड़ता है गांव बमेटा गाज़ियाबाद में, तो भाई आ सकते हो आप एनी टाइम। मैं तुम्हें भाई तुम्हारे सामने आउटपुट सुना दूंगा, और जब तुम बताना कि भाई कैसा है। तुम्हारे लिए भाई लेटेस्ट सॉन्ग लाया हूँ सुनो और बताओ भाई कितना पुराना होगा ये सॉन्ग।
कॉपीराइट में सिद्धू का सॉन्ग बन गया।